9000 पे भाई ये थोड़ा गिलास देखो भाई ऊपर से नीचे की तरफ जा रहा है, कितना ज़्यादा भाई इसके अंदर वाइब्रेशन है। गिलास भी नीचे की तरफ आ रहा है यार, ये देखो 8000 पे यार अगर आप देखोगे ना तो पूरा भाई ये वाइब्रेट हो रहा है। सो हेलो फ्रेंड, वंस अगेन गुड इवनिंग एंड वेलकम बैक टू अवर ZPM ब्लॉग्स। तो आज यार फिर से यार अपने सामने खड़ी यार अपनी पल्सर N150। तो आज यार अपन एक इस पे एक अलग तरह का टेस्ट करने वाले हैं, वाइब्रेशन टेस्ट। आप लोगों को अगर थंबनेल देख करके पता चल गया होगा, बट यार अभी अपन करने वाले हैं, तो करने के बाद में यार आप लोगों को और पता चल जाएगा किस तरह का भाई इसका रिस्पॉन्स है। जैसा कि यार आप लोगों को मैं ज़्यादातर अपनी वीडियोस में बताता हूँ भाई इसकी इंजन की जो साउंड है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। सो इससे क्या है ना यार आप लोगों को ठीक तरह से थोड़ा पता चल जाएगा कितना ज़्यादा यार भाई कितने RPM पे ये कितना ज़्यादा मतलब वाइब्रेशन प्रोड्यूस करती है। सो अब यार चेक करेंगे वही सारी चीज़ें। बाकी यार अपनी बाइक में यार कुछ यार ये मॉडिफिकेशन है जो यार मैंने करा रखी है, अगर आप लोगों को जा करके देखनी है तो अपने चैनल पर जा करके देख सकते हो। ग्रैब रेल और ये गोल्डन सस्पेंशन, बाकी ये भाई इसमें ये DRL आइज मॉडिफिकेशन करा रखी है, हेडलाइट ऑन ऑफ स्विच कर लगा रखा है। तो ये सारी चीज़ें आप अपने चैनल पे जा करके देख सकते हो। बट अभी यार अपन करने वाले हैं इसका वाइब्रेशन टेस्ट। तो ये रहा भाई ग्लास और ये भाई अपने पास बोतल। सो चलो यार थोड़ा सा यार इसे फिलअप करते हैं वाटर को, और फिर उसके बाद में देखते हैं भाई कितना ज़्यादा भाई ये वाइब्रेशन प्रोड्यूस करती है। और इससे यार आप लोगों को ना एकदम ठीक तरह से अंदाज़ा हो जाएगा कितना भाई इसमें एक वाइब्रेशन प्रोड्यूस होता है। और इसे रखते हैं भाई थोड़ा अपने यार टैंक पर, कुछ यार इस तरह से कहीं जाना नहीं चाहिए। और चलो अभी करते हैं भाई स्टार्ट। अभी यार चेक करो, और अभी यार ये बिल्कुल ना मतलब स्टार्ट है। अभी यार आप लोगों को यहाँ ठीक तरह से थोड़ा दिख जाएगा, यहाँ से देखो भाई अभी बाइक एकदम नॉर्मल स्टार्ट है, कोल्ड स्टार्ट टाइप यार आप कह सकते हो। तो अभी भी देखो भाई इसमें कितना वाइब्रेशन है, इस तरह से यार अभी आप चेक कर सकते हो, किसी भी तरह का थ्रोटल नहीं है। और अभी यार आप RPM चेक करो, 1000 से यार थोड़ा ज़्यादा है, 2000 से थोड़ा कम है। सो चलो बाकी यार अभी थोड़ा सा थ्रोटल देता हूँ, फिर उसके बाद में देखते हैं किस तरह का भाई ये वाइब्रेशन प्रोड्यूस करेगी। चलो अभी ये भाई 5000 नहीं है, अभी थोड़ा 5000 पे करते हैं। अभी यार ये चेक करो 5000 पे है भाई, 5000 RPM पे भाई इस तरह का इसमें वाइब्रेशन आ रहा है। अभी यार आपको दिख रहा होगा भाई कितना ज़्यादा भाई इसके अंदर वाइब्रेशन है ठीक तरह से। अभी यार आप इधर से देख सकते हो, अभी भाई बिल्कुल बंद। और अभी यार 5000 पे चेक कर लिया, और अभी यार थोड़ा सा और ऊपर करके देखते हैं फिर यार इसमें कितना वाइब्रेशन आता है। सो अभी अगर एकदम भाई करूँगा ना तो कुछ ज़्यादा ही है, ये देखो अगर इस तरह से करूँगा ना तो फिर ज़्यादा ही है। बट चलो 5 पे था, अभी भाई डायरेक्ट करते हैं 7 पे। 7000 पे कितना होगा, धीरे धीरे थोड़ा सा। सेम भाई 5 और 7 पे समथिंग सेम ही है, ज़्यादा कोई है नहीं यार इतना कुछ। चलो उसके बाद में देखते हैं 8000 पे यार अगर आप देखोगे ना तो पूरा भाई ये वाइब्रेट हो रहा है। आप लोगों को भाई थोड़ा इतना नोटिस नहीं होगा, बट 8000 पे यार काफ़ी ज़्यादा यार इसमें लग रहा है। और साउंड भी निकल के आ रही है, नहीं पता आ कहाँ से रही है। 8 से भी भाई थोड़ा कम ही था, और अभी है भाई ये 8000 पे तो सही है। फिर भी इतना मतलब इतना ज़्यादा वाइब्रेशन निकल के नहीं आ रहा। 8000 पे भी यार काफ़ी सही रिस्पॉन्स दे रही है। इतना तो लग रहा भाई, अगर कम है तो थोड़ा ऐसे लग रहा है ज़्यादा हो 8, बट फिर भी ऐसा नहीं कि यार आप लोगों को ज़्यादा यार इसमें वाइब्रेशन देखने के लिए मिलेगा। अभी तक यार 8000 तक हम लोगों ने यार चेक किया। सो चलो अभी यार 8000 से थोड़ा ऊपर चलते हैं। ये देखो भाई, और अभी यार अगर 9000 पे करूँगा ना तो पूरा भाई गिलास ना ऊपर से नीचे की तरफ आ गया ये। अभी यार आप लोगों को थोड़ा दिखेगा, अभी बिल्कुल ऊपर की तरफ है। अभी 6000, 7000, 8000, 8, 9, अभी भाई ये देखो अभी 8 है। और अभी देखो भाई 9000 पे भाई ये थोड़ा गिलास देखो भाई ऊपर से नीचे की तरफ जा रहा है, गिरने वाला। अगर थोड़ी देर और नहीं रखूँगा तो 9000 पे यार देख लो इस तरह का इसमें वाइब्रेशन है, गिलास भी नीचे की तरफ आ रहा है यार, ये देखो। तो यार ये अभी 9000 तक यार चेक की थी, तो इस तरह का यार इसमें वाइब्रेशन निकल गया है, नीचे की तरफ यार ये गिलास आ रहा है। 9000 अभी यार चेक करेंगे 10000, 11000, 12000 पे किस तरह का वाइब्रेशन होगा। अभी यार गेयर वगैरह नहीं डाल रखे हैं, तो इसी तरह से यार अभी अपन चेक कर रहे थे, तो इस तरह का यार वाइब्रेशन निकल के आ रहा था। मे भी थोड़ा सा ज़्यादा हो सकता है अगर यार मैं गेयर इसमें डालूंगा तो। बट चलो अभी यार तो फिलहाल यार ऐसे ही चेक करते हैं। तो चलो इसे रखते हैं भाई सेंटर में दोबारा से। $9000 RPM से भाई ऊपर ही नहीं जा रही। ये देखो भाई RPM की लाइट भी ब्लिंक हो रही है, तो 9000 RPM तक ही जाती है यार ये। 9000 से यार ऊपर आ नहीं रही है, 12000 RPM तक यार इसमें शो हो रखा है। और ये लाइट भी यार ब्लिंक कर रही है। और अब यार एकदम दूंगा ना तो इस तरह से चेक करो, पूरा थ्रोटल है यार इस टाइम पे, और पूरा स्टेबल रखा हुआ है।
9000 पे अगर पूरा मैंने भाई ये पूरा पकड़ रखा है। और यहाँ चेक करो भाई 10,000 भी नहीं जा रही है, इतना ही है भाई इसके अंदर पूरा RPM। बाकी ये गिलास चलने लगा, फिर दोबारा नीचे फुल थ्रोटल पे फिर चलने लगा, गिर गया भाई, पानी भी गिर गया। सो भी यार आप लोगों को पता चल गया होगा भाई इसमें कितना ज़्यादा मतलब वाइब्रेशन है। 9000 से ऊपर यार थोड़ा सा यार इसमें निकल के आ रहा है, बट हाँ फिर भी यार ऐसा कुछ नहीं कि इसमें इतना ज़्यादा वाइब्रेशन हो। अगर आप भाई 9000 एबव या 9000 पे चलाओगे तो थोड़ा बहुत वाइब्रेशन निकल के आ रहा है। और अगर यार मैं इसमें गेयर डाल के स्विच करूँगा तो थोड़ा बहुत ज़्यादा हो सकता है, बट ओवरऑल जो बताऊँ यार तो मुझे यार इसमें एक्सपीरियंस लगा यार अभी तक इतना कोई ज़्यादा यार इसमें वाइब्रेशन आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। बाकी यार इस तरह से यार आप लोगों को पूरी तरह से समझ में आ गया होगा किस तरह कितना भाई इसके अंदर वाइब्रेशन है। बट अगर सच बताऊं तो भाई ज़्यादा यार इसमें आप लोगों को कोई वाइब्रेशन देखने के लिए नहीं मिलेगा। सही है भाई, काफ़ी स्मूथ है, इस वजह से 9000 पे भी अपन ने चलाई। 10 से यार ये ऊपर आती नहीं है, तो इस तरह का आप लोगों को वाइब्रेशन यार इसमें देखने के लिए मिल सकता है। बाकी एंड आई होप कि यार आप लोगों को ये चीज़ यार अच्छी लगी होगी और अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। सो चलो और भाई अभी के लिए इतना ही, मिलता है यार आप सब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।